अस्सलामुअलैकुम जी। HMT व्लॉग्स विच खुश आमदीद। HMT ने मतलब हाफिज़ मोहम्मद तनवीर। मैं अपने नाम पर इसने चैनल ने ना रखा मैं है, चलो वैसे भी माड़ा इंस्टाग्राम तो ये वगैरह इससे नाम पर मैं चलो अपना यूट्यूब चैनल ना इससे नाम रखूँ। तो आज एक और वीडियो की इसने खिदमत हाज़िर हूँ। आज काफ़ी ऊँची जगह खलते हैं मैं इस मारे कि मैं अपनी सारा व्यू दसा, क्योंकि कणका की कटाई शुरू है वही कि 2-3 दिन तक आज प्रॉपर हर जगह शुरू है, क्योंकि आज मौसम ठीक सी लेकिन फिर हूँ बारिश दोबारा तो आएगी, कणियाँ लगना शुरू होगी। मैं जिला कैमरा हथे पूरा तो बारिश आई जानी। तो क्या कर सकने मैं चलो से सारा व्यू दसना जेह्ड़े असें घरै ने सामने कणकां कपड़ोनियां जेह्ड़ी दूई साइड न सारी साइडां दसां। तो ऐ तको जी सब तो पहले उस तको असें घरै ने बाहर आह्ली कणक हाले नहीं कप्पण होई, लेकिन ये भी करीब कप्पण जैसी अज ही। तो यह कणक कप्पण गी है तो कप्पो कप लगे हुए कणक वगैरह। तो उस तो बाद कणक है कपड़े पे बंदे लगे हुए थे। ये हत्थों में कटाई होनी ज़्यादातर हूँ जो सिस्टम चलना वो मशीन वाला ब्लेड वाला चलना, क्योंकि उसने ना ले जल्दी हो जाना कम। लेकिन उसने नुकसान ये है कि सफाई नहीं होनी ज़मीन नहीं, जेड़े वो सिट्टे होने उसने वो उस तरह मतलब 1 फुट अपर ही रहने, फिर वो सही सफाई नहीं होनी सही, फिर वो टांडे सही नहीं निकलने, तो इसका मतलब है फिर वो पो वगैरह भी सही नहीं होना। तो ऐ तो कुछ बाकी ऐ कणकां सारियां कप्पियां हूँ बारिश शुरू होगी। यह बारिश खतरनाक है जी, हूँ बारिश होनी भी ना ये बहुत खतरनाक है, क्योंकि कणकां पेइयां सारियां बर्बाद हो जसन। तो तो को माशाल्लाह तो सारियां कणकां इस साइड उस साइड भी कणकां तो को कप्पण होइयां, कुछ ने बकरियां लगियां। तो अल्लाह खैर ही करे, लोग बस माले कणकां कपना स्टार्ट हुई तो बकरियां लोगों डंगर अपने खोली जोड़े। तो इसने यह नुकसान नहीं है कि लोगों ने कणकां ख़राब करने। तो बाकी वो तो किस सकने सारा मैरा है वो उत्थे भी कणकां कुछ जगह कप्पी उड़ियां ने कुछ जगह को नहीं कप्पियां ने। यह जगह जी है इस बाड़ी च कप्पी उड़ियां ने, तो बाकी हाले को नहीं कप्पी ने। जिन्हें नहीं कप्पी वो फिर अज बचत च रहेगी, क्योंकि बारिश दोबारा तो स्टार्ट होएगी, इतना नुकसान नहीं होना। ऐसा तक किस सकने कड़ियाँ वगैरह पेइयां। मैं आया सा छत पर इस वजह तो मैं चलो वीडियो वगैरह बना सा कणकां कपड़ियाँ दसा, लेकिन यह बारिश ही सा नहीं गिंदनी भी। बाकी एक और नवा सिस्टम चले इधर पूरे पाकिस्तान शायद असन कश्मीर है कि जदों ना रमज़ान गुजरिया हर बंदे ने सेहत खराब, हर बंदे ने पेट खराब है। तो इसना कोई पता नहीं निज़ाम हाजमे का निज़ाम है वो ख़राब है क्या है। अज पन्ने बस फेसबुक पर मैं आना है कि जेड़ा आटा हूँ चलना पाया, क्योंकि नहरी आटा आया है जेड़ा हूँ आया मार्केट VIP वगैरह। तो ये आटा कुछ की नहीं सखाना पाया, तो जिसकी वजह तो आपू मतलब कि बिल्कुल अद्धी रोटी भी हजम नहीं होनी है सुरताल है। तो जदों ने रोज़े गुजरे कोई सुरताल को नहीं, तो अपनियां कणकां कप्पण होनियां इंशाअल्लाह या कणकां गिनसा दी है अपना आटा जोड़ा है ना ये बेस्ट है। तो इसने निज़ाम में आजमा भी सही रहना, बाकी तमाम मामलात भी। तो बाकी देखो माशाअल्लाह हूँ वो जेड़े ना वो ए जेह्ड़े पार बाड़ी असें दसने जी बाड़ी है इसने अज गट्ठी करो घर लगे गट्ठी करी कि फिर चलो फिर संभालना ईजी हो जाना बंदा कोई ना कोई तरपाल वगैरह बाई किना। लेकिन जिला एक बार बाड़ी विच पई वै फिर उसकी संभालना खाना। तो एक और कणक असें दसना इत्थै भी इसी कट्ठा करी उड़ा ने कणका की। तो असन इत्थै डडियाल कई फसल है जी होनी सही होनी, जेह्ड़े असें लोग राने वो है कणक। तो इ'यै खराब हो जाए तो फिर तो मामलात ही सारे खराब न। तो तकी सकने उस माड़े मुँह पर भी सुरताल बारिश नहीं, बारिश काफ़ी सारी होगी। मैं अपने मामू और कोठी पर खलते हैं, क्योंकि ये असें नेड़ा भी पैनी तो उच्ची भी पैनी है, क्योंकि नाल ही करा नाल जुड़ी भी तो इतना चढ़ी जो सारा नज़ारा होना पूरे इलाके न। तो उच्ची भी जगह है काफ़ी सारी, तो इस वजह तो मैं चलो इतना चढ़ी वीडियो बनाओ। मैं बनानी तो वीडियो कोल जाते सी, लेकिन बारिश वगैरह या कणक कपड़े को नहीं पे तो सारे हूँ स्टॉप हो गए। इस वजह तो मैं जी कप्पी भी वैसे दसा। तो बाकी इंशाअल्लाह हूँ बारिश खलन कोई हफ्ते हूँ जो बारिश होएगी तो इन्हें सुकने भी टाइम लगसी। तो जेड़े कोई हफ्ते बाद 10 दिन बाद जिला कणकां गासन जिला मतलब उसने दाने कड्ढने पो कड्ढने वो बड़े मज़े ना एक सिस्टम होना वो इंशाअल्लाह सन लाजमी शेयर करसा। तो क्योंकि उसने फिर काफ़ी सारी कणक गट्ठी हुई होनी, फिर बाणे पो निकलना दाने निकलने, बड़े काफ़ी सारे बंदे कट्ठे लगे होने 10-10 15-15 बंदे
ते ਉਹ ਚੀਜ਼ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋਣੀ, ਉਹ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਸਾਂ। ਤੇ ਹੁਣ ਸੋ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਤੱਕ ਸਕਣੇ ਹੋ ਕਿ ਹੁਣ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਸਪੀਡ ਕਿਆ ਆ, ਤੇ ਕਾਫੀ ਸੇ सूरत हाल ख़राब है। तो चलो दियो